हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए जिंजर कैंडी की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए बनाते हैं जिंजर कैंडी, जो कि बदलते मौसम में बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। तो इसके लिए मैंने ले लिया है अदरक और कच्ची हल्दी। जो भी कच्ची हल्दी जो है वो एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ से भरपूर होती है, और अदरक तो है ही खांसी के लिए रामबाण उपाय। तो चलिए बनाते हैं इसकी कैंडी। मैंने ले लिया है गुड़ को मैंने बारीक कर लिया है, जो कि मेल्ट करने में आसानी हो जाए। तो मैंने ले लिया 1 चम्मच कोको पाउडर और काली मिर्च और काला नमक। इसमें मैं थोड़ा सा लौंग का पाउडर और ऐड कर दूंगी। तो ये देखिए, गुड़, काला नमक और काली मिर्ची और कोको पाउडर। तो ये थोड़े से 4-5 ही लौंग इसमें डालनी है। इन सभी की तासीर जो है वो गर्म होती है, तो क्वांटिटी को कम ही लें। ये 4-5 लौंग मैंने ले ली है, उसका पाउडर। तो अब गुड़ को मेल्ट करने देते हैं। एक ले लिया पैन में डाल दिया मैंने गुड़ को अब मेल्ट करेंगे। जो भी रस था उसको ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरीके से चलाते हुए हमें मिक्स करना है, मेल्ट कर देना है पूरा अच्छी तरीके से। और उसके बाद ही इसमें बाकी इंग्रेडिएंट्स को हमें ऐड करना है। तो अब इसके अंदर मैं डाल देती हूँ काली मिर्च और लौंग और काला नमक। कॉफ़ी पाउडर को हमें अभी ऐड नहीं करना, वो बाद में ऐड करना है, जिससे कि उसका जो फ्लेवर वो एज इट इज़ बना रहे। तो इसको जब अच्छी तरीके से पका लेंगे, उसके बाद ही हम कॉफ़ी पाउडर को ऐड करेंगे। ये देखिए, चलाते हुए हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। तो लगभग हमारा जो बैटर है वो बनकर तैयार हो गया है, और अब कोको पाउडर इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए, एक गाढ़ा पेस्ट तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसमें कोको पाउडर भी ऐड कर देते हैं और चलाते हुए अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे इसको। मिक्स करते जाएंगे इसको अच्छी तरीके से और गैस को बंद कर देंगे। और इससे पहले हमें एक कटोरी में पानी लेना है, जिससे इसको 1-2 ड्रॉप डाल के देख लेंगे कि ये कैंडी बनने के फॉर्म में तैयार है या नहीं। तो इसकी 1-2 ड्रॉप डाल के देख लेते हैं कि ये पानी में ठंडा होने के बाद सख्त हो रहा है या नहीं। तो ये सख्त हो चुका है, मतलब कैंडी बनने के लिए तैयार है। और इससे पहले हमें एक तैयारी करके रखनी पड़ेगी। प्लेट को ग्रीस करना है, बटर या घी से आप ग्रीस कर सकते हैं। तो मैंने एक ट्रे को घी से ग्रीस करके रखा हुआ है, और उसके बाद उसके ऊपर ही उसमें कैंडी बनाएंगे। तो ये देखिए, अब ये एक ड्रॉप करके हम इसमें डालते जाएंगे और वो कैंडी की शेप आती जाएगी। और इसमें हम डालते जाएंगे टूथपिक, जो कि बच्चों को कैंडी का शेप पूरा अट्रैक्ट करे, इसीलिए मैंने इसमें टूथपिक लगाई है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसको बिना टूथपिक के भी बना सकते हैं। तो चलिए इसी तरीके से 1 बाय 1 हम सभी ड्रॉप डाल के कैंडी को तैयार कर लेंगे, और इसको लगभग 15-20 मिनट के लिए ठंडा होने देंगे, जिससे कि ये कैंडी बिल्कुल बन के तैयार हो जाएगी। और ये देखिए, इसी तरीके से सभी कैंडियों को मैंने तैयार कर लिया है, और किसी चाकू की मदद से या कैसे भी आप इसको छुटा लें। और ये हमारी कैंडी जो है वो तैयार है। बहुत ही टेस्टी एंड हेल्दी कैंडीज़ हैं, जो बच्चों को खांसी के लिए, सर्दी खांसी से बचाएगी। और ये छोटे बड़े सभी खा सकते हैं। एक बार दवाइयाँ खिलाने से पहले बच्चों को ये ज़रूर दें, जिससे कि उनको दवाइयाँ ना खानी पड़े और इसी से खांसी ठीक हो जाए। मैं अपने बच्चों को हमेशा यही बना के देती हूँ। तो बहुत ही अच्छी रेमेडी है ये खांसी के लिए, सर्दी खांसी के लिए। तो प्लीज़ आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं बना के। 10-15 दिन के लिए आप आराम से इसको एक कांच की बोतल या किसी भी बॉक्स में, कंटेनर में आप इसको इकट्ठा करके स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में। अगर आप गर्मियों में रूम टेम्परेचर पे करते हैं तो ये मेल्ट हो सकती है, तो प्लीज़ आप इसको रेफ्रिजरेटर के अंदर ही स्टोर करें। और ये देखिए, हमारी बहुत ही प्यारी कैंडी बनके तैयार हो गई हैं, जो बच्चों को अट्रैक्ट भी करेंगी, और बच्चे आसानी से अदरक और हल्दी की जो ये कैंडी है ये खा लेंगे, और जिससे वो दवाइयों से बच जाएंगे। तो प्लीज़ आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल।
थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।